दोस्तों प्यार चाहे जानवरों में हो या इंसानों में मशहूर तो होता ही है, लेकिन दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी बर्ड के बारे में बताने वाले हैं जो लव बर्ड के नाम से मशहूर है। हालांकि आप इसे पॉकेट पैरट के नाम से भी जान सकते हैं। दोस्तों ये बर्ड देखने में बहुत ही खूबसूरत होती है। इसकी लंबाई 4 से 5 इंच और वजन 40 से 60 ग्राम होता है। दोस्तों ये बर्ड जिस घर में पाई जाती है वहाँ ये अपनी आवाज़ से घर को चहचहाती रहती है। हालांकि इसकी खास बात यह है कि ये आपको अपनी चोंच से लव बाइट भी दे सकती है। दोस्तों ये बर्ड आपको अनेक रंगों में मिल सकती है। दोस्तों ये रोचक जानकारी आपको कैसी लगी? अगर लगी अच्छी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।